हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक। तो स्वागत है आपका। तो आज हम काटने वाले हैं अपनी फसल, वो है गेहूं की। तो हम फाइनली खेत आ चुके हैं। हम मम्मी की सुन नहीं रहे हैं। खाना राम। Even when I ran away, you're all that I walk on my own. I had to lift myself out of having I suffered. अभी हम ले रहे हैं कैरी, कुछ तो मैंने ले लिए और हम बनाएंगे चटनी। खाना कितने मिल गए? चलो चलो हम बाबा को, चलो चलो जल्दी। जैसे ही हम बाबा आ गया, खाना में लगाई दौड़। अब मैं हो गए और जो खेत था वो काटना था और उसके बाद सीधा पहली बार बाइक से आया, वरना बाइक से भी जाता नहीं। तो अब मेरे साथ कहना है, आज जो खेत था वो कट गया। मैं अब यहीं से 6 बज चुके हैं और मैं यहीं से सीधा ग्वालियर निकलने वाला हूँ। आज मैं पहली बार बाइक से आया था। You're all that I could see. You're all that I could see when I could hardly walk on my own. I had to lift myself out of the trench below. Haven't I suffered enough to let you go? पकड़ ले। तेरी गली में आता सनम, हम कल न मिलेंगे तुम चार दिनों का मेला है। तो फाइनली बहुत अंधेरा हो चुका है और मैं बहुत जल्दी तैयार रेडी हो रहा हूँ। मैंने अपना सामान तो पूरा रख लिया है, मैंने बैग ही रख लिया है और सब कुछ रख लिया है। दूध नहीं रख पाया, बस फटाफट से निकलते। और एक सबसे शानदार चीज, ये भी रख ली कैरी।